एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना अथवा आगामी दिन में ओडिशा रे प्रबल वर्षा को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा रे केतेक जिला पई वार्निंग जारी होईছে। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिलছে राज्य में शीतर लहरी जारी रही बेले एवं सृष्टि एक लघुचाप प्रबल वर्षा नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा रे केतेक जिला पई वार्निंग जारी होईছে। तेबे वर्षा जदि हुए ओडिशा रे केउ सब जिले में अधिक अधिक मात्रा प्रभाव पड़िबो तने वीडियो रे संपूर्ण अपडेट पाई परिबे। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँ फल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। तेबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य में शीतर लहरी आहरी बढ़िबा नहीं सूचना मिली। झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़ और अनुगुल जिले में यही स्थिति रहिबो। भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षरु एभली पूर्वानुमान कराଯାଇଛି। आसंता 24 घंटे दक्षिण पूर्व बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि होने की संभावना रही। तमिलनाडु, केरल प्रबल वर्षा आशंका रही। आंध्र प्रदेश में कांभा वर्षा किसी स्थान में बहु वर्षा हो पारे बोली जଣାपड़ी। लघुचाप प्रभाव में ओडिशा रे 17 तारिख बा मंगलवार ठारू कांभा वर्षा स्थान में वर्षा हेबो बोली जଣାपड़ी। कोरापुट, गजपति, गंजाम, पुरी, रायगड़ा किछि स्थान में हालुकारू मध्यधरणर वर्षा हो पारे। सेहिभଳି 18 तारिख में दक्षिण पूर्व बंगोपसागर एवं ओडिशा विभिन्न स्थान में वर्षार संभावना रही। रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी जिले में स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा हो पारे। 19 तारिख में मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, कलाहांडी, कंधमाल, रायगड़ा, गजपति एवं गंजाम जिले में भी हालुकारू मध्य धरणर वर्षार संभावना नहीं सतर्क सूचना जारी कर 17 तारिख अथवा आज रातिर तापमात्रा भी कमिज। राज्य में विभिन्न स्थान में रातिर तापमात्रा 3 ରୁ 4 डिग्री बढ़ी नहीं आकलन कर आईएमडी पक्षर पूर्वानुमान कर। आसंता 24 घंटे कलाहांडी, कंधमाल, बलांगीर, सुंदरगढ़ में स्वल्परू मध्यम धरणर कुहुड़ी सदृश्यमान हो पारे। तेबे आगामी दिन में जदि वर्षा हुए ओडिशा रे एही सब जिले में प्रभाव पकई बोली जଣାपड़ी। सेतिपई आपण माने अलर्ट रहंतु। तेबे आपण माने केउ जिल्लारू आम वीडियो को देखुचंते आपणक अंचल रे वर्षार परिमाण एवं शीतर परिमाण केमिल रहिछि वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करी जणांतु। तेबे यहा थिला जे मुख्य खबर। जदि वीडियो टी आपण मानको भल लागि थाए ताले वीडियो को लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित वीडियो टी को अधिक अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करंतु। जदि हम चैनल रे आपण अछंते प्रथम चैनल रे आपण वीडियो देखुचंते ताले चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँ फल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट, मिलन, ओडिशा।